गाइज, हिचकी एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को भी आ सकती है, लेकिन कई बार इसे रोकना हमारे लिए आसान नहीं होता है। और ऐसी स्थिति में हिचकी को रोकने के लिए हम पानी पीते हैं और भी अन्य उपाय आजमाते हैं, लेकिन इससे कोई लाभ नहीं होता है। लेकिन मैं आपको 3 उपाय बताता हूं जो कि हिचकी रोकने में बहुत ही मददगार है। पहला, 1 चम्मच चीनी रखकर मुंह में चूस सकते हैं। ये हिचकी रोकने में बहुत ही मददगार है और बहुत लाभ मिलता है इससे। दूसरा, इलायची को भी मुंह में रखकर चूस सकते हैं और इसे कुछ देर बाद चबा लें। ये भी हिचकी रोकने में बहुत ही मददगार है। तथा तीसरा, गहरी सांस ले और कुछ देर तक रोके रखें और फिर छोड़े। ये भी हिचकी रोकने में बहुत ही मददगार है। ये 3 उपाय को आप आजमा सकते हैं हिचकी रोकने के लिए।